हेलो मिस्टर गजोधर जी, आप कहां पर हैं? आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। कृपया आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। गजोधर जी प्लीज पिकअप द कॉल। आपसे किसी को जरूरी बात करना है। आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। मिस्टर गजोधर जी प्लीज पिकअप द कॉल।